Hello friends, welcome to my channel Kashi.
जो साधक भैरव बाबा की निरंतर साधना करता है तो भैरव बाबा उसे बीम रूप में दर्शन देकर उसे कुछ सिद्धियां प्रदान करते हैं, जिसके माध्यम से साधक लोगों का भला करता है। जय भैरव बाबा। फ्रेंड्स, आई होप कि आपको बटुक भैरव बाबा और आदि भैरव बाबा के दर्शन अच्छे से हो गए होंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।